सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल बैक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में एक रिस्ट वॉच का अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए वॉच का अनबॉक्सिंग करते देखते हैं इस वॉच के दिखने में कैसा लग रहा है। तो चलिए इस वॉच को हम यहाँ पर बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको वॉच को दिखाते हैं कैसा है वॉच। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग कर देते हैं। इस डब्बा को खोलते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह से यहाँ पर लुक यहाँ पर देखने को मिल रहा है वॉच का। उसके बाद इसको डब्बा से बाहर निकाल देते हैं। जैसे हम यहाँ पर डब्बा से बाहर निकालते हैं उसके बाद इस रिस्ट को हम यहाँ पर ओपन कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर टैप को यहाँ पर ओपन कर देंगे, ओपन करते कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिल रहा है वॉच का। यहाँ पर देख सकते हो देखने में बहुत ही अच्छा लुक है, ज़्यादा बुरा भी नहीं है, लेकिन प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा है। अगर आप इस घड़ी को अगर आप ऑनलाइन ख़रीदने जाओगे तो आपको 300 से 400 रुपये मिल जाएगा, लेकिन आपको यहाँ पर मैंने इस घड़ी को ऑफलाइन खरीदे थे, इसलिए मुझे यहाँ पर बहुत कम प्राइस यहाँ पर देखने को मिल रहा था। यहाँ पर मैंने इस घड़ी को कितने रुपए में लिया था एग्जैक्ट आप लोगों को थंबनेल में तो देखने को मिल गया था आप इस घड़ी को कितने रुपए में हम लिए थे। तो जी हाँ, इस घड़ी को हमने 100 रुपये में लिए थे। यहाँ पर देख सकते हो हाथ में लगाने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का यहाँ पर लुक देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पर ऑफलाइन आप यहाँ से 100 रुपये तक भी यहाँ से खरीद सकते हो, मतलब आपको 100 रुपये में इस घड़ी को आपको मिल जाएगा। तो आप ऑफलाइन नहीं खरीदे, क्योंकि आप ऑनलाइन खरीदिएगा तो इससे ज़्यादा भी आपको लग सकता है। तो चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बिल पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जब भी कोई इस तरह का अनबॉक्सिंग रिलेटेड वीडियो आपको सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे।